आवाज आई, बोले बेटा जब तेरे दिन अच्छे थे मैं तेरे साथ चलता था, पैरों के 4 निशान बनते थे। जब तेरे दिन अच्छे थे मैं तेरे साथ चलता था, पैरों के 4 निशान बनते थे। तेरे दिन बुरे हैं, तेरी औकात नहीं है कि तू अपने पैरों पे चल सके। तू मेरी गोद में बैठा है, ये 2 पैर के निशान मेरे हैं, तेरे नहीं है।